मैं अपने वालिद साहब को लेके आया हूँ यहाँ CTP क्लिनिक पे। इससे पहले मैंने वालिद साहब का तकरीबन 4-5 न्यूरोसर्जन से इलाज करवाया है। कोई तो न्यूरोसर्जन जो है वो ऑपरेशन का कह रहे थे, लेकिन यहाँ CTP क्लिनिक पे आए तो माशाल्लाह मेरे वालिद 2 दिन में जो है ना 6 सेशन के बाद तकरीबन 60% तक इन्हें बेहतरी आई है। तो मैं बाकी लोगों को भी जिन लोगों को डॉक्टरों ने ऑपरेशन का बोला है, तो मेरा यही मशवरा है कि CTP क्लिनिक पे आएँ और डॉक्टर साहब से 2 दिन में सेशन कराएँ। इंशाल्लाह अल्लाह ताला बेहतरी करेगा।